नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज समाचार जनता की आवाज। आइए खबरों की शुरुआत करते हैं। दो जिले की सीमा जोड़ने वाला यमुना पुल पर चल रहे मरम्मत कार्य का किया गया निरीक्षण। जालौन और औरैया दोनों जिलों के डीएम और एसपी की यमुना पुल का किया निरीक्षण के दौरान दोनों जिले के डीएम और एसपी ने की संयुक्त बैठक में पुल बंद होने पर आम जनमानस को होने वाली समस्या के समाधान पर चर्चा की। बता दें, बैठक में आवागमन को लेकर वैकल्पिक व्यवस्था का हल निकालने पर चर्चा की। पुल की मरम्मत होने के चलते यमुना पुल को पूर्णतः बंद करने की पड़ेगी जरूरत। जालौन और औरैया क्षेत्र के लोगों को आने और जाने के लिए 200 किलोमीटर का करना पड़ सकता है सफर, जिसके चलते वैकल्पिक व्यवस्था खोजने की बैठक की गई। औरैया जालौन बॉर्डर पर शेरगढ़ घाट यमुना पुल का मामला। आइए देखते हैं पूरी रिपोर्ट प्रमोद पाल के साथ।